क्या आप किसी ऐसे पक्षी को जानते हैं जिसे जल्लाद कहा जाता है? मिलिए श्राइक से। दिखने में ये मासूम सी चिड़िया लग सकती है, लेकिन इसके शिकार करने का तरीका रोंगटे खड़े कर देगा। इसके पास बड़े शिकारियों जैसे नुकीले पंजे नहीं होते, इसलिए ये अपने शिकार को मारकर कंटीली झाड़ियों या नुकीले कांटों में फांसी पर लटका देती है। ये मेंढक, छिपकली और यहाँ तक कि छोटे सांपों को भी कांटों में फंसाकर जिंदा छोड़ देती है। ये ऐसा इसलिए करती है ताकि शिकार को आसानी से चीर सके और अपने खाने को स्टोर कर सके। इसे कुदरत का कसाई भी कहा जाता है। क्या आपने कभी इस नन्हे शिकारी के बारे में सुना था? कमेंट्स में बताओ और ऐसी ही और दिमाग हिला देने वाली वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना।